Airy repair lip balms are trending on the internet these days, and here are my top 3 recommendation. फर्स्ट वन इज दिस फ्रॉम डॉटन की. ये सिर्फ 249 का है, उस पर भी आपको बाय वन गेट वन मिल जाता है. इसमें पेप्टाइड है, ये सेरेमाइड्स है और साथ ही में SPF 50 PA++ है. साथ ही में इस वाले शेड का टेंट भी बहुत अच्छा है. साथ ही में एक जो चॉकलेट और ब्राउनिश कलर का आता है उसका भी टेंट बहुत प्यारा है. आई लव इट, आई जेन्युइनली डू. दिस वन इज फ्रॉम केमिस्ट एट प्ले. अगेन बैरियर रिपेयर लिप जेली. इसमें SPF 50 PA++++ है, तो एक प्लस इसमें ज़्यादा है सन प्रोटेक्शन का. अगेन वेरी मॉइस्चराइजिंग. इसका एप्लीकेटर भी बहुत अच्छा और सॉफ्ट सा है. टेंट इसमें थोड़ा सा लाइट है, स्पेशली ये पीच वाले में. फ्रेग्रेंस अगेन बोथ ऑफ देम टू गुड. इस थर्ड जो लिप बाम को मैं रिकमेंड करी, इसकी फ्रेग्रेंस अच्छी नहीं है पर मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट इसका अच्छा है, तो दूसरे वेरिएंट आप इसके ट्राई कर सकते हो. स्ट्रॉबेरी की फ्रेग्रेंस बहुत बुरी है बट मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट इज गुड, सो ट्राई अदर वेरिएंट्स. लाइक एंड सब्सक्राइब इफ यू फाइंड दिस वीडियो हेल्पफुल.